हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं। दोस्तों काफ़ी सारे दोस्तों के कमेंट आ रहे थे कि वो जब व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल या फिर वॉइस कॉल करते हैं आवाज़ नहीं जाती है। दोस्तों इसके तो काफ़ी सारे कारण हो सकते हैं। सभी के मोबाइल में एक ही प्रॉब्लम नहीं हो सकती। जो भी आपको मैं रीज़न बताऊँगा और आपको सोल्यूशन बताऊँगा, उनको आपको अच्छे से सुनना है और आपको फॉलो करना है। उसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो चलते हैं दोस्तों अपने मोबाइल स्क्रीन की तरफ और सीख लेते हैं कि कैसे हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। जहां पे आपको एप्लीकेशन मैनेजर पे क्लिक करना है। जहां पे दोस्तों आपको व्हाट्सएप पे क्लिक करना है। व्हाट्सएप पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको इंपॉर्टेंट सेटिंग को कर लेना है। जहां पे एक आपको माइक्रोफोन का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको ऑन कर देना है। जितने भी जहां पे परमिशन है सभी को आपको ऑन कर देना है। थोड़ा सा आपको बैक आना है। जहां पे आपको इसकी फोर्स ऑफ करनी है सिर्फ एक बार। ठीक है, उसके बाद दोस्तों ध्यान से सुनिए बात, जब भी आप व्हाट्सएप पर किसी के साथ वीडियो कॉल या फिर वॉइस कॉल करोगे, जब तक वो पर्सन उस कॉल को उठा नहीं लेगा तब तक आपको अपने हेडफोन को कनेक्ट नहीं करना है। ठीक है, आप पहले ही हेडफोन को कनेक्ट कर लेते हो कॉल कनेक्ट होने से पहले ही। इसी कारण भी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है अच्छे से। ठीक है, उसके बाद दोस्तों लास्ट नंबर पे जो मैं आपको सेटिंग बताने वाला हूँ दोस्तों, जब भी आपको कॉल करते समय अगर बीच में कहीं आवाज़ जाना बंद हो जाती है तो आपको करना क्या है, जहाँ पे आपको एक माइक्रोफोन का ऑप्शन दिखता है म्यूट वाला, जहाँ पे आपको एक बार म्यूट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ठीक है, 2 सेकंड के लिए आप क्लिक कीजिए जहाँ पे, उसके बाद इसको फिर से ऑफ कर दीजिए। आपकी ये प्रॉब्लम उसी वक्त सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों यही कुछ तरीके हैं जिनकी मदद से आप इस प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक रोक सकते हो। और इसके अलावा भी आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको आईडी का लिंक मिल जाएगा। थैंक यू।